साथियों, आज पूरे बिहार से एक ही आवाज आ रही है। एक ही आवाज आ रही है। फिर एक बार एनडीए सरकार, फिर एक बार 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 सुशासन सरकार। बिहार की इसी भावना के पीछे माताओं बहनों की उम्मीद है, नौजवानों के सपने हैं। और मेरे नौजवानों, ये मोदी की गारंटी लिख करके रखो। आपका सपना ही, मेरे नौजवान साथियों लिख करके रखो, आपका सपना ही मोदी का संकल्प है। जंगल राज वाले खुद को आपका माई बाप कहते थे, अपने आप को शहंशाह मानते थे। ये तो मोदी है, मेरा माई बाप आप जनता जनार्दन है। आप ही मेरे मालिक है, आप ही मेरा रिमोट कंट्रोल है। 140 करोड़ देशवासी, यही मेरा परिवार है, यही मेरे मालिक है। मेरा परिश्रम, दिन रात खपने की मेरी कोशिश सिर्फ और सिर्फ आपके बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए ही है। साथियों, आज मैं आपको आपके वोट की ताकत क्या होती है, कभी कभी हमको लगता है ना, हाँ मैं वोट दे के आया। ऐसा नहीं है। आपके वोट की बहुत बड़ी ताकत होती है। मैं आज आपको आपके वोट की ताकत बताना चाहता हूं। बताऊं आपके वोट की ताकत क्या है? बताऊं। देखिए, आपके दादा दादी, नाना नानी ने, इनके एक वोट ने बिहार को सामाजिक न्याय की भूमि बनाया था। लेकिन फिर 90 का दशक आया और बिहार पर आरजेडी के जंगल राज ने हमला कर दिया। और जंगल राज मतलब कट्टा, क्रूरता, कटुता, कुसंस्कार, करप्शन और कुशासन, ये जंगल राज की पहचान बन गए। और ये बिहार का दुर्भाग्य बन गया। आपके माता पिता के सपने कुचल दिए गए।